धतूरा भगवान शंकर का अति प्रिय है। शिव को धतूरा सर्वप्रथम राहु ने समर्पित करा था, क्योंकि भगवान शंकर को रिझाने का कोई तरीका राहु के पास नहीं था। तो उसने विचार करा कि मैं क्या शिव को दे सकता हूं, एक असुर प्रवृत्ति का जीव क्या लेकर आ सकता है। उसने एक धतूरे के रूप में भगवान शंकर को समर्पित किया। पर मेरा शिव औघड़ी इतना दयालु, इतना कृपालु है कि वो कांटे के धतूरे को भी स्वीकार कर राहु को शरणागत